खर्राटे आने के प्रमुख कारण और रोकने के उपाय। खर्राटे मुख्यतः सांस की नली में रुकावट के कारण होते हैं, जो नींद को प्रभावित करता है। मोटापा भी खर्राटों का एक महत्वपूर्ण कारण है, जिससे गले में अतिरिक्त वसा जमा होती है। सोने की गलत स्थिति, जैसे पीठ के बल सोना, खर्राटों को बढ़ा सकता है। वजन कम करना और नियमित व्यायाम करने से खर्राटे कम हो सकते हैं। सोने की सही स्थिति में बदलाव और घरेलू उपचार, जैसे अदरक या हनी का सेवन, लाभदायक हो सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और स्वस्थ जीवन जिएं।